Assalamu alaikum, everyone. Hope you all are doing well. Well, the wait is over. We have our trainer for today in the room. Let me introduce her, and then the stage is all hers. She's a level 2 seller on Fiverr. She's from Bagh, AJK. She's been working as a freelance content writer for 3 years now. And she's also doing her MS in Media Studies from Refine International University. She also got mentions on many national forums for her outstanding work and for her very inspirational story. The stage is all hers. I will request her if she can, in the start, she can share her story, how she started her freelance journey with all the audience, and then move forward to the content writing and the freelancing and training. So the stage is yours, Ms. Iram Ghafoor. You can start now. Thank you. Thank you. I'm audible. Yeah. So thank you so much for inviting me to this session. Well, should I share with you? Sure. You can share your video if you want. Well, assalamu alaikum, and thank you so much for inviting me to this session. Starting with my journey, as Lal told you, I'm Iram. I'm belonging to Bagh Artist Mills. And 2018 से मैं freelancing से connected हूँ. How I started, obviously started because of my passion for studies. पढ़ने का बहुत शौक था. So jobs, you know, मिलना मुश्किल होता है. एक BCom करने के बाद आपको वैसे ही कोई job तो देता नहीं. But I struggled. मैंने सबसे पहले जाके अपने local area में banks में कोशिश की. I can remember कि मैंने तकरीबन सारे बैंक को विजिट किया है. मैंने उनको अपनी सीवीज दें कि मुझे आप जॉब दे दें, बट दे विल ओनली टेल मी कि हमारे पास वैकेंसी है नहीं. वो विल कॉल यू अगर हमारे पास वैकेंसी हो गई. लोकल स्कूल्स में मैं गई एंड एवरी पॉसिबल स्कूल जहाँ पे मुझे लगता था कि मुझे जॉब मिल सकती है, मैं वहाँ पर गई. बट नो लक. और फिर किसी एक्सेंट से मुझे HBL में जॉब मिली इन द सेल्स डिपार्टमेंट, जहाँ पे मुझे इंश्योरेंस पॉलिसीज सेल करना होती थी. So that was sort of marketing job and मेरे टाइप की नहीं थी. So after a while, 6 months मैंने जॉब की थी, मैंने छोड़ दी. एंड ड्यूरिंग दिस पीरियड मैंने वर्चुअल यूनिवर्सिटी में एडमिशन भी ले लिया था. एंड आई ऑप्टेड फॉर वर्चुअल यूनिवर्सिटी बिकॉज आई ऑनेस्टली डिडंट वांट टू बी बर्डन ऑन माय फादर. एंड मुझे पता था कि अगर मैं ऑन कैंपस में जाती हूँ तो एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा हो जाएंगे. माई वॉइस इज नॉट क्लियर. Is it clear now? Well, there is like a very slight distortion. At least clear for me. अगर किसी को clear नहीं आ रही तो they can please ask. Okay. So जब मैंने virtual में admission ले लिया था, so that was the turning point for me because उससे पहले मैं टेक्नोलॉजी या इंटरनेट के वर्ल्ड से बिल्कुल कनेक्टेड नहीं थी. ज़्यादा से ज़्यादा मैं मोबाइल यूज़ कर लेती थी और फेसबुक और व्हाट्सएप की हद तक. दैट वाज नॉट प्रोडक्टिव. तो मेरे एक यूनिवर्सिटी कोलीग ने मुझे वो बताया फ्रीलांसिंग का. इट वाज दैट टाइम एन एलियन टर्म टू मी, लाइक व्हाट इज फ्रीलांसिंग, हम ऑनलाइन कैसे पैसे कमा सकते हैं. दैट अ जोक. दैट वाज माय रिएक्शन. बट ही इनकरेज मी टू स्टार्ट विद इट एंड थैंक्स टू माय curious mind, I wanted to give it a try. Or then I came across different platforms like Fiverr, Freelancer, and then Facebook groups. So I basically started liya freelancer.com to platform hai. But kyunki main newbie thi, mere paas skills to koi thi nahi. So we jo hum sab newbies pange karte hain, maine bhi wahi pange kiye. And mera account wahan se ban ho gaya. Then main Facebook ki taraf aayi, maine group join liye academic writing ke. बिकॉज मेरे पास और कोई स्किल तो थी नहीं और मैं अपनी यूनिवर्सिटी की असाइनमेंट करती थी, तो मुझे बस एक ही था कि मैं दूसरे लोगों के असाइनमेंट भी कर सकती हूँ. दैट इज हाउ आई केम टुवर्ड एकेडमिक राइटिंग. मैंने एक एजेंसी के साथ काम किया फेसबुक ग्रुप से, एंड रेट भी मुझे मिल रहा था तब.
0.5 rupees per word. That was too low. But I tried. मैंने 8 months उनके साथ काम किया and I think 11,000 मुझे शायद दिन पूरा दिन काम करने के बाद मिले थे. और फिर मुझे somehow feel हुआ कि editing writing is not right thing. मुझे यहीं से मिल जाइए. एंड देन आई चूज टुवर्ड्स कंटेंट राइटिंग. क्योंकि एकेडमिक राइटिंग से मुझे जब मैं ग्रुप्स में गई तो मुझे आइडिया हो गया था कि कंटेंट राइटिंग भी कोई चीज़ है जो मैं कर सकती हूँ. तो वो फिर एक और एजेंसी मुझे लोकल ग्रुप से ही मिली जब वो जॉब पोस्ट करते थे. मैं अप्लाई करती थी एंड उनके साथ भी मैंने 8 months काम किया और वहाँ से भी मुझे यही 10-15,000 जो मेरी मंथली इनकम आई थी. उसके बाद somehow I came to know about Fiverr. Fiverr की कुछ वीडियोज थी कि हाउ टू स्टार्ट ऑन फाइवर. तो इन वीडियोज को मैंने देखा पूरे फोकस से और फिर अकॉर्डिंगली जैसे जैसे उन्होंने समझाया मैंने अपनी एडिट बनाई और अल्हम्दुलिल्लाह विद इन 24 आवर्स में एडिट रैंक हो गई थी. एंड दैट वाज अ टर्निंग पॉइंट फॉर मी. और जब मेरा फर्स्ट $5 का ऑर्डर आ गया था विद इन 24 आवर्स तो वो जो एक्साइटमेंट थी और मोटिवेशन थी फिर उसी को लेकर मैं आगे चली एंड अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं Level 2 सेलर हूँ और कोऑपरेटिव की रिक्वायरमेंट्स मेरी सारी कंप्लीटेड हैं. एंड तकरीबन फाइवर पर मैंने 700+ ऑर्डर्स कम्प्लीट कर लिए हैं फ्रॉम 2018 टू द डेट. सो दैट्स ऑल हाउ आई स्टार्टेड. Okay, one more thing, because a lot of students are in the same batches from the field of content writing, but there are others also like graphic designing and video editing from all those fields also. Like, what are the hurdles that you faced in the start, and what will you advise to the young, to the new emerging freelancers who are just stepping it into this industry? एंड वो अक्सर थोड़े से डिसहर्ट हो जाते हैं या उनको स्टार्टिंग की वीक दो वीक या मंथ दो मंथ में उस तरह का रिस्पॉन्स नहीं मिलता. एंड आई माई सेल्फ आई हैव बीन ऑल्सो थ्रू दिस जर्नी एंड अप्रोक्सीमेटली मैं अगर वो देख लूँ तकरीबन हर फ्रीलांसर की ये जर्नी सेम होती है. सो उसमें आप इनको क्या एडवाइस करेंगे एंड वॉट आर द स्टेप्स दैट दे शुड टेक कि एक तो डिसअपॉइंट ना हो जाए इनको ये जल्दी से अपना प्रोफाइल सेटअप कर सकें लाइक द प्रो टिप्स दैट यू हैव. ओके अगर हर्डल्स की अगर मैं अपने पर्सनली हर्डल्स की बात करूँ तो मेरे लिए तो सबसे बड़ा हर्डल था दैट वाज इंटरनेट इश्यूज. तो इफ एनीबडी ऑफ यू कम इज कमिंग फ्रॉम यू नो रिमोट एरिया तो आपको इंटरनेट के इश्यूज शायद फेस करना पड़ जाए. तो मुझे बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ा था इंटरनेट के साथ क्योंकि जब मैंने स्टार्ट किया था 4G तो आई थिंक था ही नहीं कश्मीर में और इवन 3G भी नहीं था. मतलब कि मेरा जो घर था वो मरीज को फेस कर रहा था तो somehow मरीज से मैं सिग्नल कैच करती थी एंड आई डू नॉट हैव एनी वो डिवाइसेस और केबल नेटवर्क तो आज तक वहाँ पे है नहीं. तो पूरा पूरा दिन बाहर बैठ कर मुझे काम करना पड़ता था. मतलब मैं मोबाइल से हॉटस्पॉट लगा के लैपटॉप पर काम किया करती थी स्टार्टेड. देन जब मेरी अर्निंग्स आना स्टार्ट हुई तो मैंने वो डिवाइसेस ट्राई की डिफरेंट नेटवर्क थी बट फिर वही हाल था थोड़ा बेहतर था बट ज़्यादा बेहतर नहीं था. तो मेरी सबसे मेन स्ट्रगल थी इंटरनेट के साथ ही. इसके अलावा आपको जो स्ट्रगल हो सकती हैं ऑब्वियसली आपको क्लाइंट्स यू नो कैच करने में स्ट्रगल होंगी. रिजेक्शन एज ए न्यूबी आपको फेस करना पड़ जाती हैं एंड अपार्ट फ्रॉम दैट अगर आप और अपार्ट फ्रॉम दैट अगर आपको फैमिली सपोर्ट नहीं मिल रही इफ यू हैव अ गुड फैमिली सपोर्ट फैमिली जो समझ रहे हैं कि आप फ्रीलांसिंग कर रहे हैं दैट इज़ अ वन थिंग. बट मोस्टली ही होता है कि हमारी फैमिलीज अंडरस्टैंड नहीं करती हैं दे थिंक के वही कि हम तो हवाई रोजी बना रहे हैं. तो ये सब इमोशनल आपको यू नो थोड़ा दिखार होता है. फिजिकल हेल्थ भी आपकी इफेक्ट हो जाती है. तो सबसे पहले तो आपने अपना दिल बड़ा करना है हर चीज़ को सीरियसली नहीं लेना. आपको फिजिकली भी स्ट्रांग होना है मेंटली भी स्ट्रांग होना है और इमोशनली भी स्ट्रांग होना है. और अगर आपको रिजेक्शन मिल रही हैं तो आप उसकी उससे दिखार ना हो आप उसको नेगेटिव ना लें बल्कि एक पॉजिटिव पॉइंट ले अपने लिए कि आपको रिजेक्शन मिल रही हैं आपको वो बता रहे हैं कि आपके काम में क्या कमी है आप उसको लेकर इम्प्रूव करें. एंड आई थिंक ये सबसे ज़्यादा एक इम्पॉर्टेंट चीज़ थी जिससे मुझे हेल्प की अपने कैरियर में ग्रो करने के लिए. एंड अगर मेरा कोई क्लाइंट काम रिजेक्ट कर भी देता था मैं उनको फोर्सफुली कहती थी कि आप मुझे फीडबैक दें कि रिजेक्शन के रीज़न क्या हैं ताकि मैं उनसे काम कर सकूँ. सो देन दे वुड टेल मी कि ग्रामर ठीक नहीं है या कंटेंट की क्वालिटी ठीक नहीं है स्ट्रक्चर ठीक नहीं है एक्सेट्रा. तो मैंने फिर उनके ऊपर काम किया और अल्हम्दुलिल्लाह अब मुझे बहुत कम रिजेक्शन होती है. मतलब शायद 10 में से 1 भी नहीं होती. तो
तो ये चीजें हो सकती है। दूसरा टाइम मैनेजमेंट का इशू आज आ जाता है, स्पेशली अगर आपके पास आप स्टूडेंट हैं या आपके पास घर की जिम्मेदारियां हैं, तो फिर वो एक जो आता है ना फाइट आ जाती है कि आपको घर की टाइम देना या स्टडीज को भी टाइम देना और साथ के लॉन्चिंग को भी टाइम देना है। तो मल्टीटास्किंग सीखे, आप कोशिश करें कि आप मल्टीटास्किंग कर सकें। और दूसरा टाइम मैनेजमेंट करें, आप एक प्रॉपर स्केड्यूल बना लें और फ्रीलांसिंग के लिए आप हावर्स डिसाइड कर लें कि मैं इस हावर्स में जस्ट अपने काम पर फोकस करना है और कोई काम नहीं करना। तो इस तरह से आपके लिए आसान रहता है। और क्लाइंट जहाँ तक ग्रैप करने की बात आ जाती है, तो मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ पे आप ट्राई कर सकते हैं। फाइवर हो गया, अपवर हो गया, freelancer.com हो गया। इवन अगर आप फोकस से काम करें तो आप फेसबुक ग्रुप से, लिंक्डइन से और इन बाकी जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है वहाँ से भी क्लाइंट्स को ग्रैब कर सकते हैं। तो दैट इज माय एडवाइस टू यू। ओके, वन मोर क्वेश्चन आई विल आस्क डेट्स अबाउट लाइक द platform related, because you're working on Fiverr, but some are working on Upwork, some are working on LinkedIn, some do their work on the Facebook content writing groups. So for like the new freshers, what is your advice, like which platform they should join and why, and how they should pitch their services to other clients? Because some of the Facebook groups mein dekhte hain, I need a content writer in this field and like I pay 50 paisa per word or something like that. So how should they approach the clients when they post something like that, and on which platform? Okay, so aapke sabse zyada jo cheez matter karti hai wo communication skills matter karti hai. Aap jo cover letter likhte hain apne client ko, ek strong hona chahiye. Sabse pehle to aapke paas apna portfolio hona chahiye. आप कोई जो भी आप स्किल ले रहे हैं, आप उसमें दो तीन प्रोजेक्ट्स कर लें, कम डेट्स पर कर लें, फ्री कर लें या अपने लिए कर लें, और आप उनको अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर लें, ताकि आपको जब क्लाइंट के लिए कि मैं ये काम करना चाह रहा हूँ, आपके पास स्किल्स हैं, तो आपको उसको दिखाने के लिए कोई चीज़ हो के या मेरा इसमें एक्सपीरियंस है, दिस इज माई वर्क एक्सपीरियंस, दिस इज माई वर्क सैम्पल। तो मेरा जो एडवाइस है वो यही है कि आप लोकल के साथ बात करें, क्योंकि लोकल क्लाइंट को जो है ना वो एक तो ग्रैप करना इतना मुश्किल नहीं होता, और दूसरा आपको उनके साथ काम करने में भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती एज कम्पेयर टू व्हेन यू गो ऑन प्लेटफॉर्म्स, क्योंकि प्लेटफॉर्म्स की कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो रहा है। एंड इफ यू गो टू प्लेटफॉर्म्स, तो फाइवर इज द बेस्ट फॉर न्यूबीज, क्योंकि एक तो वहाँ पे गिग सिस्टम है, और जब आपकी गिग रैंक हो जाए तो फिर चांसेस आर कि आपको ऑर्डर्स आएंगे ही आएंगे, और फिर अच्छा काम दें, क्वालिटी काम दें, आपके रिव्यूज अच्छे आ जाएंगे, तो आपको इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक काम मिलेगा। और फाइवर की हम जहाँ तक काम करें बात करें, तो फाइवर न्यू सेलर्स को चांस देता है आई थिंक 7 days का, वो आपकी चीज को रैंक रखता है 7 days में, वो आपको चांस देता है कि आप अपने आप को प्रूव करें। ठीक है, जब आपकी चीज रैंक हो जाती है, देन आपके पास क्लाइंट्स आते हैं इनबॉक्स में, एंड इफ यू आर एबल टू कन्वर्ट देम, तो फाइवर आपको रैंकिंग में ही रखता है, क्योंकि फाइवर नो कि यार ये बंदा हमें काम दे रहा है, हम इसके पास बायर्स आ रहे हैं, वो उनको कन्वर्ट कर रहा है, तो वो फिर आपको रैंकिंग में रखता है। अब आपके पास ऑर्डर आ गया, ऑर्डर के बाद आ जाती है काम की क्वालिटी इंटरव्यूज, अगर आपका क्लाइंट सेटिस्फाइड है, वो आपको अच्छा रिव्यू देगा, 5-star रिव्यूज देगा, तो फाइवर आपकी चीज को रैंकिंग में ही रखेगा होपफुली। अगर आपको रिव्यूज कम आ रहे हैं, तो फाइवर को होगा कि इसका काम तो अच्छा नहीं है, देन मे बी दे विल बी रैंक योर चीज। तो सबसे पहले रिव्यूज आ जाती है कम्युनिकेशन, उसके बाद आ जाती है आपके काम की क्वालिटी और अपनी प्रोफाइल को मेंटेन रखना, ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। आपके अंदर कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, डेडिकेशन होना चाहिए, और हार्डवर्क को फोकस से अपने काम करना। तो क्लाइंट को जब आप प्रपोजल लिखते हैं, आप अपवर्क से भी ट्राई कर सकते हैं, और उसमें जो मेन चीज़ें हैं वो ये है कि आपका प्रपोजल कस्टमाइज होना चाहिए। आप किसी भी क्लाइंट को जॉब के लिए रिप्लाई कर रहे हैं, रिस्पॉन्स दे रहे हैं, तो आपने कोई कॉपी पेस्टेड प्रपोजल उठा के नहीं दे देना, और उसमें ये चीज़ें नहीं मैंशन करनी कि मेरा इतने साल का एक्सपीरियंस है, मैं ये हूँ वो हूँ। सबसे पहली चीज़ जो आ जाती है, आपने उसको ये बताना है कि वो जो डिमांड कर रहा है, हमें समझ आ रही है तो वो क्या डिमांड कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल कोई कह रहा है कि मुझे अपनी कंपनी के लिए लॉगो चाहिए और उसका कलर रेड होना चाहिए और ये वो, तो आप जब प्रपोजल लिख रहे हैं तो आप लिखें कि आई अंडरस्टैंड दैट यू आर लुकिंग फॉर अ लोगो विद अ रेड कलर इन दिस थीम एंड एक्सेट्रा, वो जो चीज़ें डिमांड कर रहा है आप उनको रिसीव करें इन अ डिफरेंट वे, ताकि क्लाइंट को ये आइडिया हो कि आप उससे जो डिमांड कर, जो वो आपसे डिमांड कर रहा है आप उसको समझ रहे हैं। देन टेल देम अबाउट योर एक्सपीरियंस, व्हाट यू कैन ऑफर टू देम, आप उनको बताएं कि आप उनको उनके लिए क्या कर सकते हैं, एंड व्हाई शुड दे हायर यू अमंग मेनी फ्रीलांसर्स, आपके काम में ऐसी क्या बात है कि वो सिर्फ आपकी तरफ ही आए, वो बाकी लोगों की तरफ ना जाएं।
तो आप अपना आपको जो यूनिक सेलिंग पॉइंट है आप वो फाइंड करें और वो क्लाइंट के सामने प्रेजेंट करें कि दिस इज आवर यूनिक सेलिंग पॉइंट एंड अगर आप हमें हायर करेंगे तो आपको ये बेनिफिट होगा. देन अपने पोर्टफोलियो का लिंक अपलोड कर दें और होपफुली क्लाइंट विल रिस्पॉन्ड टू यू. इसके अलावा अगर आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे आ रहे हैं दैट इज द बिग अपॉर्चुनिटी फॉर यू. आप वहाँ पे अपने आप को ब्रांड करें, प्रेजेंट योरसेल्फ एज अ ब्रांड. आप जब सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे एक्टिव रहते हैं आप वैल्यूएबल कंटेंट शेयर करते हैं, आप अपनी अचीवमेंट शेयर करते हैं, आप अपनी फील्ड से रिलेटेड नॉलेजेबल पोस्ट को शेयर करते हैं. तो इससे एक तो आपका नेटवर्क ग्रो करता है, फिर जो आपके प्रोस्पेक्ट्स हैं पोटेंशियल क्लाइंट्स हैं उनको आप उसके सामने आ जाते हैं एंड वो हो सकता है कि आपको अप्रोच करें कि इस बंदे को पता है ही इज ब्रांडिंग हिमसेल्फ तो हम इससे ये काम कर सकते हैं. इट हैज़ पर्सनली हेल्प मी वेरी मच. मैं पिछले कुछ मंथ से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक्टिव रही हूँ एंड मुझे इससे काफ़ी सारी लीड जनरेट हुई हैं. बट यू हैव टू कीप इन माइंड कि आप किस तरह का कॉन्टेंट शेयर करें, क्या वो उस टाइप का है कि आपके क्लाइंट्स को इंटरेस्ट कर सके, सो दैट आल्सो मैटर्स. Another question, जो लोग fresh इस industry में आते हैं, they face a lot of hurdles when they are asked कि आप अपनी portfolio share कर लें या अपने work samples वगैरह share कर लें. Like one platform that I know is medium.com, कि आप अपने कुछ articles वगैरह लिख के उनको medium पे publish कर लें. ऐसे और कौन कौन से platforms हैं जिन पर ये अपने work samples share कर सकें, either पर्सनल ब्लॉग इज गुड की अपने पर्सनल ब्लॉग पे अपलोड करके उनको उनके साथ शेयर कर ले या मीडियम पे शेयर कर ले या किसी के लिए फ्री काम करके वो वर्क सैंपल शेयर कर ले. व्हाट्स योर एडवाइस ऑन दिस? मीडियम इज वन ऑफ द गुड प्लेटफॉर्म. आप जो भी प्लेटफॉर्म चूज करें आपसे ट्राई होनी चाहिए कि उस प्लेटफॉर्म पे आप जो काम अपलोड कर रहे हैं अच्छा होना चाहिए. तो मीडियम अगर आप न्यूबी हैं, आपने अभी तक किसी के साथ काम नहीं किया तो आप मीडियम पे अपने अपलोड कर सकते हैं. उसके अलावा blogger.com पे कर सकते हैं, आप अपना एक वेबसाइट जो है ना ब्लॉग बना के उस पर भी अपलोड कर सकते हैं. तो उसके अलावा एक ओडिसी एक प्लेटफॉर्म है बट उसका प्रोसेस थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है. और आप क्लाइंट्स के लिए लिख रहे हैं तो आप देखें कि अगर आपका सैंपल पब्लिश है तो आप वो भी एज ए रेफरेंस प्रोवाइड कर सकते हैं. मैं तो मोस्टली वही सैंपल्स देती हूँ जो मैंने जो बहुत चित्र होते हैं जो मैंने रिसर्च लिखे होते हैं. एज लॉन्ग एज वी आर पब्लिश एंड कुछ क्लाइंट्स अच्छे होते हैं जो आपको क्रेडिट भी दे देते हैं ऑफिस क्रेडिट, तो आप वो सैंपल्स इंक्लूड करें क्योंकि उससे आपकी क्रेडिबिलिटी इंक्रीज होती है. जब आपके नाम के साथ पब्लिश होते हैं तो क्लाइंट को ये मैसेज आता है कि यार दिस पर्सन इज क्रेडिबल एंड इसने ये काम खुद किया, वरना वो डाउट करते हैं. इंटरनेट पर इतने सारे जो काम है आप किसी को भी उठा के तो प्रोवाइड कर सकते हैं. एंड अगर आपके पास पब्लिश सैंपल्स नहीं भी हैं तो आप सिंपली अगर आप कॉन्टेंट राइटर हैं गूगल ड्राइव में आप अपने आर्टिकल्स के लिंक्स अपलोड करके दो तीन आर्टिकल्स के एज पर द वर्क डिमांड आप वो अपने क्लाइंट को प्रोवाइड कर सकते हैं. उसके अलावा अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो आप अपना लिंक्डइन पेज पे जाकर आप आर्टिकल अपलोड कर सकते हैं क्योंकि लिंक्डइन का एक सेक्शन है डेडिकेटेड फॉर आर्टिकल्स. वहाँ पे आप अपने आर्टिकल लिख के अपलोड कर सकते हैं और वो एज ए सैंपल क्लाइंट को प्रोवाइड कर सकते हैं. द थिंग इज वो क्लाइंट सिर्फ ये देखना चाह रहा है कि आप लिख सकते हैं और कैसा लिखते हैं, तो वो कोई भी वो दैट डजंट मैटर. One other question is like content writing mein, as you know there are a lot of fields like koi banda copywriting mein jaye ya product description wagera mein jaye ya creative writings ki taraf jaye, report writing, proposal, like there are a lot of fields in the content writing. So what you suggest to the young freelancers ke wo kis field mein khud ko zyada try kare in the writing domain या वो ये किस तरह अपने लिए स्पेसिफाई कर ले कि मैंने किस डोमेन में जाना है, आइदर द क्लाइंट्स डिफाइन कि वो किस डोमेन में जाएं या खुद अपने आप को देखें कि मैं किस डोमेन में ज्यादा अच्छा हूँ, या वो या इसके ऐसा कुछ है कि किस का स्कोप ज्यादा है या किस का काम ज्यादा है ऑनलाइन फ्रीलांसिंग मार्केट में अकॉर्डिंग टू योर एक्सपीरियंस? इट टोटली डिपेंड्स ऑन योर इंटरेस्ट अकॉर्डिंग टू माई एक्सपीरियंस. क्योंकि आपके जिस चीज में इंटरेस्ट होगा आप उसमें काम भी अच्छे से कर सकेंगे. तो इसे फील के मुझे कॉपी राइटिंग में ज़्यादा इंटरेस्ट है तो आप उस साइड पर जाएँ. अगर आपको लगता है कि मैं ब्लॉग ज़्यादा अच्छे से लिखता हूँ आप उस साइड पर जाएँ. अगर आपको लगता है कि मैं न्यूज़ आर्टिकल ज़्यादा प्रॉपर तरीके से लिख सकता हूँ आप उस तरफ जाएँ. देयर आर नंबर ऑफ यू नो एरियाज एंड कैटेगरीज व्हेन इट कम्स टू कंटेंट राइटिंग. आप किसी एक में भी अगर अपनी एक्सपर्टीज को स्ट्रॉन्ग कर लेते हैं तो आपको उससे अच्छी खासी अर्निंग हो जाती है. लाइक मेरी जो एक्सपर्टीज है मैनली वो ब्लॉग आर्टिकल राइटिंग में है.
तो मेरा जो मेजर इनकम है वो ब्लॉग आर्टिकल राइटिंग से ही बनती है. तो आप लिखें, सबसे पहले अपने इंटरेस्ट को फाइंड करें, आप इसमें आपका रिसर्च काम आता है, आप रिसर्च करें. आप सबसे पहले तो ये देखें कि कंटेंट राइटिंग के अंदर क्या क्या चीज़ें आ जाती हैं. फिर फर्दर वन बाई वन आप इन चीज़ों को एक्सप्लोर करें कि फलान चीज़ हम कैसे लिखते हैं. फॉर एग्जाम्पल ब्लॉग राइटिंग, तो आप देखेंगे ब्लॉग राइटिंग होता क्या है, इसमें स्ट्रक्चर क्या होता है, किस तरह की इंफॉर्मेशन हमें प्रोवाइड करनी होती है. इस कॉपी राइटिंग तो आप उसमें देखेंगे कॉपी राइटिंग में हमने क्या करना होता है, किस तरह की स्किल्स उसमें रिक्वायर्ड होती हैं. और कॉपी राइटिंग में भी फर्दर आप कैटेगराइज कर सकते हैं, जिस तरह से हो गया सेल्स कॉपी राइटिंग, ईमेल कॉपी राइटिंग, प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन राइटिंग. तो ये टोटली आप डिपेंड करता है. आई पर्सनली एंजॉय राइटिंग ब्लॉग्स एंड प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन. तो मेरा ज़्यादा फोकस होता है कि मैं जो प्रोजेक्ट करूँ वो इन दो चीज़ों से रिलेटेड करूँ. जब आप एक और चीज़ें यहाँ पे कि आप किसी एक फील्ड की तरफ जाते हैं कॉन्टेंट राइटिंग में, तो आपको बाकी चीज़ों का एक्सपीरियंस खुद ही आना शुरू हो जाता है. क्योंकि मैन थिंग इज राइटिंग, वट एवर इट इज यू आर गोइंग टू राइट. तो सबसे पहले तो आपकी राइटिंग जो है वो स्किल, राइटिंग स्किल स्ट्रांग होनी चाहिए. देन आप वन बाई वन अपनी स्किल्स को फर्दर इन्हांस भी कर सकते हैं और उनको एक्सपेंड भी कर सकते हैं. आप ब्लॉग से स्टार्ट करें, देन आप थोड़ा बहुत आपको एक्सपीरियंस हो जाए ब्लॉग राइटिंग पर. जब आपको ये हो जाए कि मैं अब इससे अच्छे से काम कर सकता हूँ, तो आप किसी और स्किल की तरफ चले जाएँ. जब आप उसे भी एक्सर्ट कर जाएँ तो आप एक और स्किल की तरफ चले जाएँ. लेकिन आप जिस स्किल की तरफ से जा रहे हैं उसको प्रॉपरली लर्न करें, यानी कि आप जस्ट उसको उठा के लिख रहे हैं. क्योंकि उससे आपकी फिर काम की क्वालिटी अफेक्ट होगी, और जब फॉर्म की क्वालिटी अफेक्ट होगी तो आपके पास क्लाइंट्स नहीं आएंगे. तो द थिंग इज, जो भी आप सीखते हैं प्रॉपर तरीके से सीखें, फाइंड योर इंटरेस्ट एंड लर्न द स्किल एंड सेल दैट. Okay, the next question is about like when you get a topic like chale aaj ka main ek topic hai ke the emotions of Pakistani citizens after the defeat in the semi final for Pakistan cricket team. Is par aapne ek article likhna hai kisi bhi sports agency ke liye. So like how you will start, like aap ek proper research karenge uske baad, like wo pura cycle wo kya hoga agar aapko ek topic diya jata hai us topic pe agar aap likhna start kare, so what will be your procedure ke start se lekar end tak wo kya procedure ho? Okay, so proper to ek jo sabse pehli cheez aa jati hai wo research aa jati hai. Aap koi bhi cheez likhe sabse pehle apne research karna hai ke baaki log is cheez pe kya likhte hain, wo kya keh rahe hain, aur kaun se aise cheezes jo wo nahi likhte aap likh sakte hain. और मोस्टली ऐसा होता है कि जितने भी कितनी भी आर्टिकल्स हों, कोई ना कोई ऐसी चीज़ रह ही जाती है तो दूसरे लोग नहीं डिस्क्राइब कर रहे होते, तो आप उसको डिस्क्राइब कर सकते हैं. तो ब्लॉग राइटिंग में अगर आप इस तरह से ब्लॉग आर्टिकल लिखना चाह रहे हैं, तो उसका जो बेस्ट फॉर्मेट है वो यही है कि आप एक स्ट्रॉन्ग सी बुक लिखें, देन आप मेन कॉन्टेंट लिखें, उनको बताएं इनकी रीजन्स क्या थी, क्या उनके कहाँ पर कमी रह गई थी, किसकी वजह से ये हुआ है, देन सजेशन दें कि हाउ दे कैन इम्प्रूव, और उससे फैंस को कैसे हर्ट हुआ. ये जो आपके कंटेंट से सारी चीज़ें रिलेटेड हैं, सबसे पहले आप एक आउटलाइन प्रिपेयर करें कि मैंने ये चीज़ जिससे इंक्लूड करनी है, मैंने ये चीज़ इंक्लूड करनी है, मैंने ये चीज़ इंक्लूड करनी है. उसके बाद आप कंटेंट लिखना शुरू करें आफ्टर प्रॉपर रिसर्च. रिसर्च के बगैर कॉन्टेंट लिखेंगे तो वो आप कभी लिखना नहीं सकेंगे. और जो आपका इंट्रो होती है, हुक होती है, दैट मैटर्स. आपकी हुक जो है वो स्ट्रांग होनी चाहिए, क्योंकि वही रीडर को ग्रैब करती है. अक्सर राइटर्स का कंटेंट ओवरऑल तो बहुत अच्छा होता है, लेकिन उनका इंट्रो जो होता है वो इतना बुरा होता है कि लोग पढ़ते ही नहीं है. तो आपका इंट्रो तो रेलिवेंट होना चाहिए. अब आप यहाँ पे लोगों की इमोशंस की बात कर रहे हैं, तो द एम्पैथी कि ठीक है आपको हर्ट हुआ, वी अंडरस्टैंड दैट, बट लेट्स लुक इन टू रीजन कि इसकी वजह क्या थी, किस वजह से ये हुआ. अच्छा, वो जस्ट हसन अली का एक कैच ड्रॉप था या कुछ और रीजन थी जिसकी वजह से पाकिस्तान जो है सेमीफाइनल में हार गया. तो वो चीज़ें अगर एक्सप्लेन करें, देन आप ट्रिक्स बता सकते हैं कि वर्ड स्ट्रैटेजीज शुड द टीम अडॉप्ट, उनको फ्यूचर में ऐसे कौन सी स्ट्रैटेजीज अडॉप्ट करनी चाहिए कि वो इन फेलियर्स को अवॉइड कर सकें. एंड देन आप एक कंक्लूजन से एंड करें, एक अच्छा सा कंक्लूजन लिखें. एंड कंक्लूजन को बहुत ज़्यादा लंबा ना करें, इन अ पैराग्राफ या टू आप कुछ टाइप करें कि व्हाट यू हैव टोल्ड एंड आपने जो सजेशन दिए हैं वो आप उनको बता दें. ओके, मैं मेरे पास जो क्वेश्चंस है वो क्वेश्चन तो वैसे मैं पूछ रहा हूँ, अगर आप लोग के जो भी क्वेश्चंस हो, नॉट ओनली रिलेटेड टू कंटेंट राइटिंग बट आल्सो रिलेटेड टू कम्युनिकेशन विद क्लाइंट्स, कम्युनिकेशन ऑन फाइवर और अदर प्लेटफॉर्म्स, लाइक जनरल फ्रीलांसिंग, आप लोग के माइंड में जो भी डाउट है, जो भी क्वेश्चन है, वो आप चैट सेक्शन में पूछ सकते हैं, एंड हम वो बाय द एंड ऑफ द सेशन इनसे पूछेंगे.
Okay. The next question for me is like, when a client comes to you, so what are like the hook points जो आप उस client को grab करने के लिए ऐसे कौन से points हैं जिन पे आप ज़्यादा focus करती हैं? Now you also advise there to the youth कि communication का start किस तरह लें, फिर communication को किस तरह mature करके deal को close करें। Okay. देखिए क्लाइंट जब आता है वो सबसे पहले अपनी रिक्वायरमेंट्स बताता है कि आई नीड दिस एंड दिस एंड दिस। तो मेरा जो सबसे पहले होता है आई थैंक देम कि थैंक यू फॉर अप्रोचिंग मी, थैंक यू फॉर कॉन्टेक्टिंग मी, एंड देन आई टेल देम कि वो जो चीज बता रहे हैं अंडरस्टैंड कि उनकी क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, एंड देन आई टेल देम कि हाउ कैन आई हेल्प फॉर मी क्या करना चाहिए। एंड जो यहाँ पे एक चीज है मैं एडवाइस भी करूँगी, ऑलवेज आस्क क्वेश्चन। आप अगर क्लाइंट को प्रपोजल भी लिख रहे हैं या उनके मैसेज पर रिप्लाई भी कर रहे हैं तो हमेशा एक क्वेश्चन करें। फॉर एग्जाम्पल आपको क्लाइंट ने सब कुछ बता दिया है कि मुझे ये चाहिए उसके फॉर्मेट ये होना चाहिए, बट उसने अगर वर्कआउट नहीं मैंशन किया हुआ तो आप उससे पूछ सकते हैं ऑनलाइन के मैं यार हाउ मनी वर्ड्स डू यू नीड फॉर दिस। अगर इसने वर्कआउट भी मैंशन किया हुआ यू कैन आस्क के मैं यार यू हैव एनी कीवर्ड्स दैट यू वांट मी टू यूज थ्रू आउट द आर्टिकल। जब आप क्वेश्चन से एंड करते हैं अपने चैट को या अपने मैसेज को तो आप क्लाइंट को इन्वाइट कर रहे हैं तो आपसे फर्दर कम्युनिकेट करें। और अगर आपको प्रोजेक्ट लग रहा है कि ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है तो आप क्लाइंट को कॉल के लिए इनवाइट कर सकते हैं कि लेट्स डिस्कस दिस ऑन यू नो ऑडियो कॉल या वीडियो कॉल। तो एक तो कस्टमाइज होना चाहिए, आप जो भी मैसेज लिखते हैं दैट शुड बी कस्टमाइज कि आई अंडरस्टैंड यू नीड दिस एंड आई कैन डू दिस फॉर यू, आई विल डू। आप अपना प्रोसेस पूरा बताएं कि आप कैसे करेंगे एंड स्पेसिफिकली उसी फील्ड से रिलेटेड जो आपका एक्सपीरियंस है। लेट्स से आपके पास एक क्लाइंट आया है उसको हेल्थ आर्टिकल चाहिए मेंटल वेलनेस से रिलेटेड, तो आप उसको बताएं कि मैंने मेंटल वेलनेस से रिलेटेड काम किया हुआ ऑलरेडी, मैंने फ्लान प्लान के लिए किया है, मैंने फ्लान वेबसाइट के लिए लिखा है, मैंने ये लिखा है। आप उनको सैंपल्स भी प्रोवाइड कर सकते हैं कि हैव अ लुक एट मटेरियल्स वर्किंग दिस स्पेसिफिक फील्ड अगर आपके पास है तो। सो दैट इज हाउ यू टेल योर क्लाइंट कि आपके पास एक्सपीरियंस है, यू कैन डू द जॉब। इवन आपके पास सैंपल भी नहीं है तब भी आप उसको ग्रैप कर सकते हैं थ्रू क्वेश्चन। तो क्वेश्चन एक बहुत अच्छी चीज़ है जो जैसे मुझे तो बहुत हेल्प किया है इन द प्रोसेस। Okay, the next thing is next question when you are new to the platform, so aapke paas client aate nahi, you go towards the clients through by request or through proposals or just be platform pe aap jis tarah bhi reach karte hain. In this process a lot of freelancers they undersell their services in the start. So how good it is to undersell your services in the start? You compete on your low prices and then when you go up in the freelancer market, then you make your prices high. So like ye journey aapki kaisi rahi hai and what you advise to the fresh new freelancers ke jab wo jaye by request kare unme se wo kis tarah apne aap ko present kare? Because this time the client is not coming towards you, but you are going towards the client. Okay, इसमें अगर सर ऑब्वियसली जब आप एक प्लेटफॉर्म में जाते हैं तो एक लाइन इतने सारे वहाँ पे लोग हैं, लाइक अगर आप कॉन्टेंट राइटिंग में भी देखें तो देर विल बी 60,000 प्लस और मे बी 1 लाख प्लस। तो इतने सारे सेलर्स हैं वहाँ पे, इतने सारे टॉप रेटेड सेलर्स हैं, लेवल 2 हैं, लेवल 1 हैं, डिफरेंट प्राइस रेंज को ऑफर कर रहे हैं। तो अगर आपकी प्राइस रेंज उस कंपटीशन में आ रही है तो दे विल थिंक कि हम इसके पास क्यों जाएँ, जब हमारे पास इतने सारे ऑप्शन हैं तो हम ऐसे सेलर के पास क्यों जाएँ जिसकी कोई रेटिंग भी नहीं है, कोई रिव्यूज नहीं है। तो हाँ, जो कम प्राइस है वो नीड है तो स्टार्ट विद, बट इतना भी आप खुद को अंडरसेल ना करें कि आपको बाद में कुछ भी वो अफसोस हो रहा है तो मैंने मेहनत ज़्यादा कर लिया और मैंने कैसे कम लिया। तो एक रीजनेबल रेट देखें सेल चीप इन द स्टार्ट बट नॉट दैट चीप, मतलब आप 1000 वर्ड्स के लिए $5 का पैकेज दे सकते हैं क्योंकि अब जो एक्सपीरियंस सेलर हैं $10 भी बहुत कम लोग चार्ज करते हैं। तो आप सबसे पहले कि जाके जिसको एक्सप्लोर करें आप देखें कि ऑपरेटिव सेलर्स क्या चार्ज कर रहे हैं, लेवल 2 क्या चार्ज कर रहे हैं, जो बाकी एक्सपीरियंस सेलर्स हैं वो क्या चार्ज कर रहे हैं, जो न्यू रिव्यूज आ रहे हैं, जो रैंक कर रहे हैं, उनकी क्या प्राइसेज हैं, जिनके प्रोफाइल पे 2 या 3 रिव्यूज हैं तो उनके क्यों ऑर्डर हैं, उनकी क्या प्राइसेज हैं। तो अकॉर्डिंगली आप अपनी प्राइसेज सेट कर सकते हैं। तो मैंने स्टार्ट किया था जब मैंने 2018 में अपनी वीडियो बनाई थी, मैंने शायद 1000 वर्ड्स के लिए $5 ऑफर किया था। तो दैट इज हाउ क्लाइंट्स केम टू मी। एंड इसका एक बेनिफिट ये भी होता है कि अगर आपकी स्किल अभी तक उस तरह से इन्हेंस नहीं है, क्योंकि ऑब्वियसली जैसे मैं अपनी बात करूँ तो मेरी तो मैंने स्टार्ट किया था, मेरी स्किल बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं थी, देवर पथाटिक बट क्लाइंट्स क्योंकि मेरे चार्जेस कम
थे तो वो नेगोशिएटेबल थे, क्योंकि उन्होंने मुझे फिर ऑर्डर कैंसिल भी नहीं की और अगर आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी हैं, आप उनको प्रॉपरली फॉलोअप कर रहे हैं, अगर उनको लग रहा है कि ये बंदा इसमें अपने एफर्ट्स आ रहा है तो आपको बंदा रिव्यू भी नहीं देते। तो $5 से मैंने स्टार्ट किया और आज मैं 500 words के लिए कम से कम $20 चार्ज करती हूँ। तो जब आपके पास रिव्यूज आ जाते हैं इवन व्हेन यू बिकम अ लेवल 1 सेलर, तो आप अपने प्राइसेस को ग्रेजुअली इंक्रीज कर सकते हैं एंड इट इज टोटली अप टू यू आप क्या प्राइसेस चार्ज करते हैं, क्योंकि आपको अपने स्किल्स का बेहतर अंदाज़ा है कि मैं कितना मेहनत कर रहा हूँ कर रही हूँ और उसके अकॉर्डिंग मुझे क्या चार्ज करना चाहिए। हेल्थी टू मच्छी उसमें आपको कोई प्रॉफिट ना हो। Okay, the next thing is it happens with almost jitne bhi mere dost hain, even hum khud, ke when you get a project there's a doubt in your mind either I will complete this project or not, or is tarah ke kuch doubts hote hain, how to overcome those fears, ya jab aap choti choti gigs karte hain and suddenly you get a client jiska project bahut bada hota hai and they ask you like will are you able to do it or not, to us time pe aapke mind mein ek doubt hota hai ki main ye project lu ki na lu, us time pe like insaan ka khud apne skill set pe ya apne time pe ek doubt hota hai ke matlab main ye kar sakunga ki nahi, like aapka mind 50-50 hota hai ki ye project main lu ki na lu, us time pe like how to overcome those fears and how to take the project and how to encourage yourself and all, no okay go for it and everything will be okay. So like wo fears kis tarah like to level up yourself and your mindset, usme jo fear hota hai wo usko kis tarah overcome kiya jaye. Yes, so sabse pehle fear hai wo to self confidence aa jata hai. Aap jab bhi koi kaam kare hum jab kar le to aapko sabse pehle khud se ehtemal hona chahiye, tell yourself I can do this, mere andar itni capacity hai ki main kar sakta hu, khud ko doubt na kare. Aur agar aapke paas doubts aate bhi hain to aap apne work isko positive way mein le. मतलब जब हम वट इफ का सोचते हैं सबसे पहले हमारे माइंड में नेगेटिव जगा दिया हुआ, तो इस क्लाइंट रिजेक्ट तो क्या होगा, और ये सोचते हैं ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, रिजेक्ट होगा तो क्या होगा, गंदा रिव्यू आ जाएगा वो होगा तो क्या होगा, आप किस फिर प्रूव करेंगे। तो ये वट इफ सोचते हैं इनको आप नेगेटिव वट इफ को छोड़ दें एंड पॉजिटिव साइड से आए कि इससे मुझे मेरी स्किल्स इंप्रूव होंगी, आई नो रिजेक्शन हर्ट बट जब आप ये सोचना शुरू कर देते हैं कि इट विल हेल्प मी ग्रो, मुझे जब रिजेक्शन होती थी क्लाइंट मुझसे आपको फीडबैक नहीं देते क्योंकि वो उनके माइंड में कुछ चल रहा होता है कि मे बी यू विल फील यू नो डिसहार्डन या समथिंग, और वो सिंपली कभी कैंसिल कर जाते हैं, और कुछ अच्छे होते हैं जब आप ऑर्डर कंप्लीट करके रिव्यू दिए बगैर चले जाते हैं। तो आज से आप उनसे पूछें कि वाई वट आर द थिंग्स दैट यू थिंक लैकिंग इन माई प्रोफाइल, प्लीज गिव अ फीडबैक बिकॉज इट हेल्प्स मी ग्रो। जब आप उनको नाइसली वे में उनसे पूछते हैं कि आप अपनी फीडबैक दें मुझे क्योंकि इससे मैं ग्रो करता हूँ, तो देन वी गिव यू फीडबैक, तो वो जो आपको फीडबैक दे रहे हैं आप उस चीज़ पे काम करें, आप उससे वर्क करें एंड क्लाइंट को डिलीवर करने से पहले आप तो कर सकते हैं आपके जो सीनियर्स हैं या जो एक्सपर्टीज हैं आप उनको कहें कि वो आपको काम को रिव्यू करें। तो इस चीज़ ने भी मुझे बहुत हेल्प आउट किया, मैं जो भी कोई आर्टिकल लिखती थी तो मेरे जो सीनियर्स थे मैं 2-3 सीनियर्स को से करवा दिया करती थी कि आप देखिए इसमें क्या जो है कुछ चीज़ें लैक कर रही हैं, वहाँ पे मैं इम्प्रूव कर सकती हूँ। तो दे वुड गाइड मी कि आपने स्टैटिस्टिक्स नहीं डाले हुए तो स्टैटिस्टिक्स डाल दें, ग्रामर यहाँ पे जो है अच्छी नहीं है ठीक नहीं आप उसको ठीक करें। तो वो आप ना प्रूफ रीड भी करें, खुद से भी करें और दूसरे लोगों से भी उसको प्रूफ रीड करवाएं, तो उससे आपका काम एक तो आपका कॉन्फिडेंस भी हो जाता है कि हमारा काम इस काबिल है कि हम किसी को पेश कर सकें, और अगर आपको रिजेक्शन हो रही है तो आप उनसे फीडबैक लें और उससे अपने जो आपकी लैकिंग है उनसे आप काम करें। ओके एक और क्वेश्चन है जो ये लोग जब ज्यादा प्रैक्टिकल फील्ड में जाएंगे और इसमें से कुछ लोग काम कर भी रहे हैं कि जब आप स्टार्ट में किसी क्लाइंट के साथ एग्री होते हैं ऑन सम रिक्वायरमेंट्स एंड यू एग्री ऑन रिक्वायरमेंट्स एंड द कॉस्ट, बट एज ही प्लेस द ऑर्डर उसके बाद वो रिक्वायरमेंट्स ज्यादा से ज्यादा होती जाती है, लाइक आपने खुद भी नोट किया होगा वो और थोड़ी सी रिक्वायरमेंट्स उसमें से ऐड कर लेते हैं, इफ नॉट इन द फील्ड ऑफ कंटेंट राइटिंग सो अदर लाइक डेवलपमेंट की चीज़ों में एंड आल्सो ग्राफिक डिजाइनिंग की चीज़ों में, ये हर फील्ड में तकरीबन उसमें से रिक्वायरमेंट्स ऐड होते जाते हैं। So how to deal with those type of clients के उनके साथ हम किस तरह डील करें कि उनको उसी requirements पे stick रखें।
सॉरी मेरा क्वेश्चन आपने सुना है? आपकी वॉइस ब्रेक हो गई थी अंकल। ओके ओके वॉइस ब्रेक। आई एम सेइंग कि लाइक स्टार्ट में जिन रिक्वायरमेंट्स हैं, जिन कॉस्ट पे, अक्सर फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म्स पे डील फाइनल हो जाती है, अक्सर डील के दौरान उसमें ज्यादा एडिशंस आ जाती है और वो कभी कभी इतनी ज्यादा हो जाती है कि बंदे को इरिटेट करने लगता है, तो उस तरह के सिचुएशन के साथ किस तरह डील किया जाए? पहले तो आपने प्रोजेक्ट स्टार्ट करें तो यू शुड बी क्लियर होना चाहिए कि फॉर एग्जांपल $10 की क्लाइंट आते हैं, फॉर एग्जांपल मुझे $10 में कीवर्ड रिसर्च की चाहिए, तो यू शुड बी क्लियर कि आई डू नॉट ऑफर कीवर्ड रिसर्च इन दिस प्राइस रेंज। अगर आपको कीवर्ड रिसर्च चाहिए तो आई विल चार्ज दिस मच, आप मुझे इतना एक्स्ट्रा पे करें मैं कर दूंगा। सबसे पहले तो आपको ये क्लियर होना चाहिए, पर अगर क्लाइंट एडिशनल कर रहा है तो आप उनको अगेन हियर कम्स टू कम्युनिकेशन, उनको कम्युनिकेशन से क्लियर कर दें कि दिस वॉज नॉट अ पार्ट ऑफ आवर डील, कि हमने ये नहीं करना था। तो अगर आपको ये एडिशनल चेंजेस चाहिए या कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें ऐड करनी है तो इट विल कॉस्ट दिस मच, तो लेट मी नो इफ यू आर ओके विद द प्राइस और फिर फिजिबल कि हम ये कर सकते हैं तो मैं ये कर दूँगा, अदरवाइज हमारा प्रोजेक्ट इस प्राइस में कंप्लीट हो गया। बट कुछ प्लान्स एरोगेंट होते हैं, सो द आई थिंक ओनली सॉल्यूशन देयर इज कैंसिलेशन, क्योंकि वही बात आ जाती है कि डोंट अंडरस्टैंड योर सेल्फ, क्योंकि क्लाइंट चेंजेस होते हैं तो फिर एक एडिशन करवाएंगे, वो कहेंगे ये भी कर दो वो भी चाहिए, तो अगर कम्युनिकेशन से वो नहीं मानते, वो कम्युनिकेशन से आगे नहीं हो रहे थे हम आपको एडिशनल प्राइस पे करेंगे, आपको करना चाहिए Okay, the next question is related to that. Ye aksar log nahi kar paate because they are like the fear of like low rating or bad review. So like usse fir kis tarah bacha jaye, because if you have like an argument with the client, so aksar kya hota hai ki client usko liye wo ya to negative rating ya ek bad review ki shakal mein wo aapke sath like aapko ye dar hota hai ki aisa na ho ki wo kar le, to usse fir kaise bacha jayega? जिस तरह आपने बताया कि उनके साथ एक्स्ट्रा पेमेंट की बात ना हो जाए, उसके बाद अक्सर ये होता है कि वो बैड रिव्यू या बैड या नेगेटिव रेटिंग के डर से लोग वो काम कर लेते हैं। सो लाइक हाउ यू कन्विंस योर क्लाइंट के वो इस तरह के नेगेटिव रेटिंग या बैड रिव्यूज भी ना हो एंड वो आपका काम भी कर लें? अगेन यहाँ पे कम्युनिकेशन आ जाती है। अक्सर इफ आई गिव यू एग्जांपल, एक दफा मेरे साथ ऐसा केस हुआ था, द क्लाइंट साइन मी समथिंग दैट वाज रिलेटेड टू हेल्थ एंड ही वाज हिमसेल्फ एक्सपर्ट इन दैट फील्ड, कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स थे अबाउट मिनरल्स या विटामिंस ई एंड सी टॉपिक से रिलेटेड थे, तो उसको ज़्यादा पता था कि इनकी क्या क्वान्टिटी होनी चाहिए, और मैंने जो लिखे थे शायद थोड़े ऊपर नीचे लिख लिए थे, एंड क्लाइंट को से गुस्सा आ गया कि ये तो आपने गलत किया कैंसिल देना ये बैड के लिए, तो वहाँ पे कम्युनिकेशन स्किल्स भी मेरे काम है। आई टोल्ड देम कि आई पुट इन माय एफर्ट्स एंड आई एम सॉरी अगर आपको इससे कोई मतलब इससे आपका काम अफेक्ट हुआ, बिकॉज आई वाज नॉट सो श्योर, मुझे बाकी जो ब्लॉग में से मिला जो स्टैटिस्टिक्स शो कर रहे थे वर्क पर मैंने यही उठाया, एंड आई एम नॉट एक्सपर्ट इन हेल्थ माई सेल्फ, तो इससे ये हुआ। मैंने तो कहा कि स्टिल वी कैन वर्क आउट थ्रू कम्युनिकेशन, बिकॉज यू कैन सी कि मैंने अपनी एफर्ट डाली हुई है, तो यहाँ पे मेरी पोलाइट कम्युनिकेशन ने मेरी प्रोफाइल को सेव कर लिया, देन ही एक्सेप्टेड द ऑर्डर, उन्हें इसने रिव्यू भी नहीं दिया। तो अगर क्लाइंट एरोगेंट हो भी जा रहा है तो आपको उसके अगेंस्ट एरोगेंट नहीं होना होता, आपकी पोलाइटनेस और कम्युनिकेशन स्किल्स यहाँ पे आपको सेव कर लेती हैं। बट इन सम केसेस जहाँ पे क्लाइंट बहुत एरोगेंट है और वो जरूरत नहीं मान रहा, तो इट्स ओके टू हैव वन टू बैड रिव्यूज जो होते हैं, दैट्स ओके आई थिंक। ओके आई विल जस्ट आस्क दिस वन लास्ट क्वेश्चन, उसके बाद फिर ये ऑडियंस के क्वेश्चंस की तरफ आएंगे, तो आपका जो भी क्वेश्चन हो प्लीज आप चैट में पूछ लिएगा, ताकि उसके बाद वो हम
उसमें पूछ लें. अक्सर ऐसे क्लाइंट्स होते हैं कि आप आपसे एक प्रोजेक्ट करवाते हैं, बट यू वांट दैट क्लाइंट, लाइक अगर वो क्लाइंट आपको लगता है कि लाइक यू कैन वर्क विद देम फॉर लॉन्ग टर्म, सो एक प्रोजेक्ट कंप्लीट करने के बाद हाउ यू एंड दैट वन प्रोजेक्ट, और उसके बाद आप उनको क्या मैसेज देते हैं जिससे उनको ये लगे कि दिस वुड आल्सो वांट टू वर्क मोर विद मी इन वो, लाइक उसको आप और काम के लिए किस तरह अपने साथ लॉन्ग टर्म के लिए इंगेज कर सकते हैं. ओके अच्छे, तो इसके लिए फर्स्ट चीज वो है कि आप एक टेम्पलेट बना के लिखें, एक थैंक यू काइंड ऑफ थैंक यू लेटर जिसमें आप क्लाइंट को ये कह रहे हैं कि थैंक यू फॉर वर्किंग विद मी एंड इफ यू नीड एनी हेल्प इन द फ्यूचर विद दिस एंड दिस एंड दिस देन आई कैन हेल्प यू. और आप साथ अपना जो आपका एक पोर्टफोलियो जनरल पोर्टफोलियो, फॉर एग्जाम्पल जो कॉन्टेंट राइटर आपके पास क्लाइंट आ रहा है ब्लॉग आर्टिकल की यू नो सर्विसेज के लिए, लेकिन आप प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन से लिख सकते हैं, आप ईमेल कॉपी भी लिख सकते हैं. तो आप थैंक यू लेटर में क्लाइंट को ये लिखाएं कि इन द फ्यूचर इफ यू नीड हेल्प ईमेल लेटर्स आर प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन आई कैन हेल्प यू. और अक्सर क्लाइंट्स जो होते हैं वो अपनी वेबसाइट का लिंक साथ दे देते हैं जब वो कॉन्टेंट राइटिंग के लिए आते हैं, या यू नो सर्विस के लिए मोस्टली दे प्रोवाइड लिंक टू योर वेबसाइट. तो आप वहाँ जाकर उनकी वेबसाइट को एक्सप्लोर करें, एक नज़र देखें, आप देखें कि अगर आपको फॉर एग्जाम्पल जो क्लाइंट आपके पास ब्लॉग आर्टिकल के लिए आया है एंड आप उनकी वेबसाइट पर जाकर देखें कि यार ये तो ई कॉमर्स वेबसाइट है, ये प्रोडक्ट से चल रहा है, अगर आप उनको ये बता सकते हैं कि आई विजिट योर वेबसाइट एंड आई कैन सी कि यू आर सेलिंग प्रोडक्ट्स एंड इफ यू नीड हेल्प विद प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन आई कैन हेल्प. तो अक्सर मेरे क्लाइंट्स इस वजह से भी हो जाते हैं लॉन्ग टर्म, वो मेरे पास एक आर्टिकल के लिए आते हैं, देन आई ऑफर देम कि मैं ये भी कर सकती हूँ आपके लिए, ये भी कर सकती हूँ, सो इफ यू नीड दैट सर्विसेज सो लेट मी नो. एंड इवन ग्राफिक डिजाइनिंग में भी मैंने क्लाइंट्स को यू नो टीच किया है, क्योंकि आई हैड समवन इन माय टीम जो ग्राफिक डिजाइनिंग से रिलेटेड काम करते थे, तो बहुत सारे क्लाइंट्स को मैंने उसके लिए भी टीच किया कि ये सर्विस तो हो गई है. अब इसके लिए पहली चीज़ है कि आप क्लाइंट्स को जो सर्विस प्रोवाइड करें उसकी क्वालिटी अच्छी हो, क्योंकि जब वो अपनी क्लाइंट क्वालिटी से इंटरेस्ट होगा तभी वो न्यू काम के लिए आएगा. तो क्वालिटी वर्क प्रोवाइड करें, थैंक यू लेटर में लिखें, आप उनको ये भी बताएं थैंक यू लेटर के साथ कि आप फ्यूचर में अगर आपको कोई सर्विसेज चाहिए वी कैन हेल्प. Okay, sure. Before going to the questions that are asked by the audience, aapse ke, is it okay if I share your LinkedIn profile link with all the participants so they can ask you questions in the future? Because they are fresh freelancers, so agar ye aapse kuch poochna chahe to aapse pooch sake. Is it okay? Yeah, I would love to connect with them actually. Okay, so aate hain ki question. Assalamu alaikum, ma'am. Aapko maximum kitna waqt freelancing ko ke liye manage karna padta hai? Like how much time you give to your freelancing career? Start mein kitna aap jab aapne start kiya tha, abhi aap kitna time deti hain to your freelancing career? एक्चुअली स्टार्ट में मुझे ज़्यादा टाइम देना पड़ा था, क्योंकि स्टार्ट में वर्क सोल वर्कर, मुझे अपने स्किल से काम करना था, स्किल्स को इम्प्रूव करना था, मुझे सीखना था. तो मैंने शायद एक दिन में 15-16 घंटे भी काम किया, और कभी कभी आई वुड फॉरगेट टू ईट एंड स्लीप, तो मैं सारा दिन काम करती रहती थी. और अब क्योंकि मेरी स्किल्स में मेरी स्किल्स भी अच्छी हैं, माई प्राइसेस आर गुड, तो आई डू आउटसोर्स, मुझे लगता है कि मैं मैनेज नहीं कर पा रही, सो आई हैव अ टीम ऑफ अ फ्यू राइटर्स, मैं उनको आउटसोर्स कर देती हूँ. तो मैक्सिमम आप कोशिश करें मिनिमम आप दिन में 5-6 घंटे तो दें अपने काम को. तो अगर आप नहीं भी मैनेज करें वीकेंड पे आप ऑफ ले लें, बट वीक डेज में आप तकरीबन अगर बहुत ज़्यादा नहीं दे पा रहे आउटसोर्स करें, आउटसोर्सिंग के साथ आप 3-4 घंटे दें, बट साथ में मेहनत करें, खुद से काम दें, खुद से टाइम दें, अपने स्किल्स को इम्प्रूव करें. यानी आप कॉन्फिडेंट कि आप आउटसोर्स कर सकते हैं, बाकी लोगों से काम ले सकते हैं, उसको अच्छे तरीके से रिव्यू भी कर सकते हैं, देन गो फॉर आउटसोर्सिंग. Okay, the next is कि हम अपने communication skills कैसे बेहतर करें for the freelancing asked by Musira. I think मैंने काफी सारी चीजों को बता भी दी हैं. Communication skills में सबसे पहले तो चीज आ जाती है professionalism. You should present yourself as a professional in front of your clients. यहाँ पे words की size बहुत matter करती है. सबसे पहले तो आप देखिए client कौन सी words use कर रहा है, तो कोशिश करें कि वही वर्ड्स आप भी यूज़ करें, स्ट्रॉन्ग और पावरफुल वर्ड्स को यूज़ करें आप. एंड कम्युनिकेशन के जो फोर चीज़ हैं, आपकी कम्युनिकेशन क्लियर होनी चाहिए, कंप्लीट होनी चाहिए, कंसाइज होनी चाहिए और कंपेलिंग होनी चाहिए.
कंप्लीट हो कि आपके क्लाइंट को आपकी बात समझ आ जाए कि आप क्या करवाना चाह रहे हैं. थैंक गॉड फॉर क्लियर. आपकी वर्डिंग क्लियर होनी चाहिए, जो ऑर्गन प्रोवाइड करें आप और कंसाइज लिखें आप. कम वर्ड में अपनी बात को समझाना सीखें क्लाइंट को, एंड देन कंपेलिंग वो क्लाइंट को अट्रैक्ट करे कि आप जो बात कह रहे हैं वो ठीक कह रहे हैं, दे शुड यू नो बाय योर सर्विसेज. और इसके अलावा एक्टिव वॉइस का यूज करें कम्युनिकेशन में, एंड क्लाइंट को ये शो करवाएं कि आप उसको बेनिफिट करने वाले हैं. अगर वो आपको हायर करेगा तो उसको ये फायदा होगा. सो दैट इज हाउ यू वर्क ऑन योर कम्युनिकेशन स्किल्स. और वन थिंग हियर इज योर टोन मैटर्स. रिटन कम्युनिकेशन में भी एंड स्पेसिफिकली इन ऑरल कम्युनिकेशन, इफ यू आर ऑन अ वीडियो कॉल और ऑडियो कॉल, योर टोन ऑफ वॉइस मैटर्स. सो दैट शुड बी प्रोफेशनल एंड कॉन्फिडेंट. इवन रिटन कम्युनिकेशन दिस शुड साउंड कॉन्फिडेंट, आपको अपने स्किल्स पे डाउट नहीं होना चाहिए. फॉर एग्जाम्पल सर मैं देखी थी एक कोर्स जहाँ पे वो लिखती थी वर्ड, तो अवॉइड दिस थिंग, यू शुडंट बैग. आपको अपने स्किल पे कॉन्फिडेंस होना चाहिए सबसे पहले. एंड दे वर लाइक आई थिंक माई राइटिंग इज नॉट पुअर बट इट इज एवरेज. सो डोंट शो योर क्लाइंट टू योर एवरेज. ऑलवेज टेल देम कि आप जो कर रहे हैं वो आप अच्छे से कर रहे हैं, आप उसमें अपनी एफर्ट्स डाल रहे हैं. यू कैन प्रोवाइड देम द क्वालिटी वर्क. एंड या एज आई टोल्ड बिफोर कि आप क्वेश्चन पूछें अपने क्लाइंट से. क्वेश्चंस एक जो इनविटेशन लेटर होते हैं, एक तरह से आपका कॉल टू एक्शन होता है. क्लाइंट को इनवाइट करें कि आप फर्दर आप इसको हमारे साथ कम्युनिकेट करें, इस चीज़ को डिस्कस करें. और आप प्रपोजल लिखें तो उसमें आप क्लाइंट को ये कह सकते हैं कि वांट टू डिस्कस फर्दर, लेट्स आई थिंक एनी बात, लेट्स हैव अ क्विक जूम कॉल, लेट्स हैव अ क्विक स्काइप मीटिंग. सो okay, and the last I will like ask questions about how was your journey, how you see like the freelance market, the opportunities, the challenges, and what is your advice to the fresh freelancers, why they should come to the freelancing world, and what are the opportunities for them, and what is the opportunity for all the all our youth. फ्रीलांसिंग आई थिंक एक अच्छी चीज है. फ्रीलांसिंग स्पेसिफिक लाइफ से के ऑनलाइन अर्निंग या ऑनलाइन वर्किंग एज कम्पेयर टू जॉब, उसमें आपके पास अपॉर्चुनिटीज बहुत ज्यादा होती हैं. नॉट दैट थिंग आपके पास डिग्री हो एक्सपीरियंस हो, जस्ट यू शुड हैव स्ट्रॉन्ग स्किल्स एंड आप उन पर काम करें और अपने स्किल्स को सेल करें. बट जहाँ पे अपॉर्चुनिटीज ज्यादा हैं तो वहाँ पे कम्पटिशन भी बहुत ज्यादा है. तो कम्पटिशन को टैकल करना आपने, तो उसके लिए आप जरूरी है कि आपका पोर्टफोलियो स्ट्रांग हो. And you should present yourself as a brand in front of your prospects. आप अपनी networking से काम करें, social fights से network करें, likable people से. Networking से ये होता है कि आपको reference भी मिल जाते हैं और clients खुद भी आपके पास आते हैं. जब वो देखते होते हैं कि the person is sharing valuable content, he has knowledge in the industry, तो वो फिर आपकी तरफ आते हैं. और दूसरा सिर्फ आप वो करें जो भी skill आप करें, सबसे पहले आप देखें कि उसमें आपका इंटरेस्ट कितना है, इफ यू कैन लर्न दैट स्किल. और उस स्किल को प्रॉपरली लर्न करने के बाद आप उसको सेल करें. एंड इन द प्रोसेस टेक केयर ऑफ योर मेंटल, फिजिकल एंड यू नो इमोशनल हेल्थ, क्योंकि ये चीज़ें बहुत अफेक्ट होती हैं. सो यू हैव टू मेंटेन एवरीथिंग, हैव अ प्रॉपर स्केड्यूल. उस स्केड्यूल को फॉलो करें, एक रूटीन लिखें अपनी और उस रूटीन के मुताबिक आप करें. मुश्किल होता है बट आप कर सकते हैं. फाइंड योर बेस्ट आवर्स, वर्किंग आवर्स, कि आप किस टाइम में ज़्यादा अच्छे से काम कर सकते हैं. कुछ लोग होते हैं जब वो मॉर्निंग आवर्स में अच्छे से काम कर सकते हैं, तो सर दैट पर्सन को आप मॉर्निंग में अपने काम को टाइम दें. अगर आप नाइट में ज़्यादा फिजिबल हैं तो नाइट में अपने काम को टाइम दें. और जब आपको लगे कि आप बहुत थक गए हैं तो ब्रेक लें, क्योंकि वी आर नॉट मशीन्स, वी आर ह्यूमन. तो जब आपका माइंड बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो जाता है तो ये होता है कि आप आपकी क्रिएटिविटी जा रही होती. तो ब्रेक लें, अपने आप को टाइम दें, नेविगेट करें. और एक किसी प्लेटफॉर्म पे डिपेंड ना करें आप. जस्ट डोंट रिलाय ऑन फाइवर अपवर्ड. आप कोशिश करें कि आपकी मल्टीपल इनकम स्ट्रीम्स हो. अगर आप फाइवर पे आप अच्छे से काम कर रहे हैं तो आप किसी और प्लेटफॉर्म की तरफ जाएँ, अपवर्ड की तरफ जाएँ, डायरेक्ट साइंस लें. इवन बेटर आप अपनी साइट बना लें, अपना ब्लॉग बना लें. अगर आपने एक अच्छे से सीख ली है, यू आर एन एक्सपर्ट इन कंटेंट राइटिंग, तो कोशिश करें कि उसके साथ आप अब एक और चीज़ सीख लें. लाइक कंटेंट राइटिंग के साथ जो सबसे पहली चीज़ आती है वो एसईओ आ जाती है. तो आपने कंटेंट राइटिंग जब अपने लिए अच्छी कर लिया तो एसईओ की तरफ आएँ, आप ब्लॉगिंग की तरफ आएँ. सो यू नो हैव मल्टीपल इनकम स्ट्रीम्स. आप अपनी अपॉर्चुनिटीज को एक्सप्लोर करें
कि कौन कौन से एरियाज हैं जहाँ पे आप जा सकते हैं और उनसे काम कर सकते हैं. बट एक सच में आप एक काम करें, स्पेशली अगर आप न्यूबी हैं तो सबसे पहले आप एक स्किल को सीखें. आप सबसे पहले आप अपना इंटरेस्ट फाइंड करें. आप देखें यहाँ पे रिसर्च आ जाती है, आपके पास यूट्यूब है, गूगल है, आप जाएं यूट्यूब पर, जाएं गूगल में, देखें कि फ्रीलांसिंग में कौन कौन से स्किल्स हैं जो हम सेल कर सकते हैं. उन स्किल से आप अपना इंटरेस्ट ढूंढें, कोई दो तीन स्किल्स को आप शॉर्टलिस्ट कर लें. शॉर्टलिस्ट करने के बाद आप इन स्किल्स को फर्दर एक्सप्लोर करें. फॉर एग्जाम्पल, यू हैव शॉर्टलिस्टेड कंटेंट राइटिंग, ग्राफिक डिजाइन एंड वर्डप्रेस डेवलपमेंट वर्सेस यूट्यूब. जस्ट टाइप व्हाट इज कंटेंट राइटिंग, हाउ कैन आई लर्न कंटेंट राइटिंग, कंटेंट राइटिंग कोर्स, वहाँ से दो तीन वीडियोज देखें हर स्किल से रिलेटेड. तो आपको खुद ही पता चलना शुरू हो जाता है कि मेरा इस स्किल में इंटरेस्ट हो सकता है, ये मैं सीख सकता हूँ, ये मुझे सीखना चाहिए. और इवन इन द लर्निंग प्रोसेस अगर आपको लगे कि ये स्किल मेरे लिए नहीं है, मैं नहीं कर सकता, आप कोई और स्किल सीखना शुरू कर दें. लाइक मैंने कॉन्टेंट राइटिंग के बाद भी मैंने ग्राफिक डिजाइन के कोर्स भी लिए, मैंने डिजिटल मार्केटिंग के कोर्स भी लिए, बट मुझे नहीं इंटरेस्ट हुआ उनमें, तो मैं फिर कॉन्टेंट राइटिंग की तरफ आ गई. फिर मुझे एसईओ में इंटरेस्ट हुआ, मैंने कॉन्टेंट राइटिंग के साथ एसईओ सीखी, फिर मैंने ब्लॉगिंग सीखी, अब मैं वर्डप्रेस सीख रही हूँ. तो एक वक्त में लेकिन आप एक स्किल लें, तब आप अच्छे से सीख लें, जब आपको सीधे पच्ची हो जाए तो आप दूसरी स्किल की तरफ आएँ. क्योंकि अगर आप एक वक्त में दो तीन स्किल्स को लेकर चलेंगे तो फिर आप कोई भी अच्छे से नहीं कर सकेंगे, और फिर वही होगा कि आपकी आपके पास ना क्लाइंट्स आएंगे और ना आपकी अर्निंग होंगी. Sorry, my last question was not last. I will ask the last question. Normally, within freelancing, you sit in. You sit in one place, and usme ye masla hota hai ki your physical health and your mental health, you cannot like have. Sorry. The voice is breaking. Can you repeat, please? Okay, sure. My question is like for a lot of freelancers. अपने फिजिकल एंड मेंटल हेल्थ को मेंटेन करना लाइक इट्स लाइक अ बिट ऑफ द हार्ड थिंग बिकॉज यू सेट अ लॉट ऑफ टाइम ऑफ द डे सो आपकी फिजिकल हेल्थ उसके वजह से बिकॉज यू नो यू हैव वेरी फ्यू फिजिकल एक्टिविटीज एंड द नेक्स्ट थिंग इज लाइक यू हैव लाइक अ लॉट ऑफ स्ट्रेस ऑफ डेडलाइंस एंड ऑल दोस थिंग्स सो हाउ यू मैनेज इट एंड व्हाट्स योर पर्सनल रूटीन लाइक हाउ टू अवॉइड और रिड्यूस दीस थिंग्स. It's hard to maintain. Sometimes होता है कि आप वर्क में इतने engaged होते हैं, you forget to take care of yourself. तो कोशिश करें कि दिन में आप अपने आप को ज़्यादा नहीं थोड़ा घंटा दो दें. आप फ्रेश रहें, अपना जो आपका वर्क स्पेस है उसको क्लीन रखें, देख लेते रखें. कोशिश करें कि आपके रूम में सनलाइट आ रही है, इफ दैट वर्क फॉर यू. क्योंकि मतलब मेरा जो पर्सनली वर्किंग स्टाइल है तो मुझे रोशनी चाहिए होती है. आई वर्क मोस्ट कम्फर्टेबली व्हेन द रूम इज लाइट फ्री एंड सो. तो फिगर आउट कि आपके लिए कौन सा जो वर्क स्पेस स्टाइल है वो ज़्यादा बेटर वे करता है, डिजाइन वर्क स्पेस अकॉर्डिंगली. तो साफ सुथरे रखें, टेक अ बाथ जब आप ज़्यादा स्ट्रेस महसूस करें तो आप बाथ ले लें, सनलाइट लिया करें, वॉक कर लें अगर आप ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते. तो इससे ये होता है कि आप फ्रेश रहते हैं. एंड जब बहुत ज़्यादा आपको स्ट्रेस महसूस हो तो माइंडफुलनेस प्रैक्टिस करें, जस्ट लंबे लंबे सांस लें, दैट वर्क. और जब आप काम कर रहे होते हो, काम करते हुए डिस्ट्रैक्शन को अवॉइड करें. क्योंकि जब आप डिस्क्रिप्शन को अवॉइड करेंगे तो आपका काम जो होता है ना वो कम टाइम में कंप्लीट होता है, फोकस भी होता है. डिस्क्रिप्शन होंगी, आप काम कर रहे हैं, साथ आपकी फेसबुक चैट भी ओपन है, व्हाट्सएप भी आप यूज कर रहे हैं, आपने यूट्यूब भी ओपन रखा हुआ है, तो इससे आप डिस्ट्रैक्ट होते रहते हैं. फिर आपका ना काम पर फोकस जाता है और ना आप अच्छे से काम को कम्प्लीट कर सकते हैं. फिर आप वो मेंटली स्ट्रेस भी हो रहे होते हैं कि हमसे नहीं हो रहा. तो काम जब आप करें फोकस से करें, फॉरगेट ऑल द थिंग्स, और इमोशनली भी खुद को स्ट्रांग रखें. आपके रिजेक्शन हो रही हैं या फैमिली की तरफ से कोई कहाँ से यू नो जो होती हैं बातें, फ्रीलांसर बेटर नो दिस, तो जस्ट इग्नोर देम. एंड इफ यू फील बर्डन तो जस्ट रैंक इट आउट. आपके दिल में जो भी है किसी से शेयर कर लें, रोल लें, क्योंकि रोल बंदा ना हो जाता है, स्टेबल हो जाता है. तो दिल को बड़ा करें और इस तरह से अपनी एक प्रॉपर रूटीन मेंटेन रखें, तो इंशाल्लाह. One thing, ये अपने डाइट को अच्छा रखें. अपार्ट फ्रॉम यू नो योर ब्रेकफास्ट एंड लंच एंड डिनर, कोशिश करें फ्रूट्स और ड्राई फ्रूट्स भी आप लें, ताकि क्योंकि आपका दिमाग बहुत ज़्यादा यूज हो रहा होता है ड्यूरिंग द प्रोसेस, तो वो फिर मेंटेन करें.
Thank you. I think that's all. There are no more questions from the audience also. So we will stop it here. The session, we will end the session here. Thanks a lot for your time. Thank you, the audience, for attending this session. Hope you all learned a lot. If required, we will arrange another session also in the very near future. I would love to have a feedback from all of the audience about the session. And I hope you all enjoyed the session and learned a lot. Thank you. Happy freelancing. Bye-bye. Thank you. Thank you. Allah.